दोस्तों नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। आज आपका भाई आपके लिए जानकारी लेकर आया है बेनाडिल कफ सिरप के बारे में। दोस्तों, आप में से कई सारे लोगों ने इस सिरप का इस्तेमाल पहले से कर रखा होगा और आप ये भी जानते होंगे कि ये सिरप किस काम में आती है। जी हाँ दोस्तों, ये सिरप आपकी खांसी को ठीक करने के काम में आती है, लेकिन इसके और भी कई फायदे होते हैं जिनके बारे में आप शायद ही जानते होंगे। तो अगर आप जानना चाहते हो कि इस कफ सिरप के और क्या-क्या फायदे होते हैं, तो बने रहो आप मेरी इस वीडियो के अंत तक। तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको मेरे चैनल पर इसी तरह से दवाइयों के बारे में सामान्य जानकारी दी जाती है। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस कफ सिरप में हमें फॉर्मूले के तौर पे क्या मिलता है। तो इसमें आपको डाइफेनहाइड्रामिन क्लोराइड, एमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट, एथेनॉल मिल जाता है। और दोस्तों बात करेंगे इसके पैकिंग की, तो ये प्लास्टिक की बोतल में आपको 150 ml मिलती है, जिसका मार्केट प्राइस है 129 रुपीज़, सभी प्रकार के टैक्स मिलाकर। अगर आप इसे घर बैठे ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है। अगर आप उस लिंक से खरीदते हो तो आपको भारी डिस्काउंट मिल जाता है। बात करें अगर इस सिरप के सेल्फ लाइफ की, तो 2 साल की इसकी सेल्फ लाइफ आपको यहाँ पर मिल जाती है। अब हम बात करेंगे इस बेनाडिल कफ सिरप के फायदों के बारे में। तो दोस्तों, सबसे बड़ा जो फायदा इससे आपको होता है वो है आपकी ये खांसी को ठीक करता है। लेकिन दोस्तों, इसके अलावा भी इसके और भी कई फायदे हैं जिनके बारे में आप नहीं जानते हो, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो जिन लोगों को एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं, उसमें ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होती है। अब कौन-कौन से एलर्जिक सिम्टम्स में ये फ़ायदा पहुँचाती है, आइए इसके बारे में हम जानते हैं। तो जिन लोगों के स्नीज़िंग की एलर्जी है, यानी छींक आना, दोस्तों ये एक ऐसी एलर्जी होती है जो व्यक्ति को होती है, तो वो व्यक्ति की अगर एक भी छींक आती है तो उसके बार-बार लगातार छींक आती ही रहती है और कम से कम 8 से 10 या 12 छींकें उसको आती रहती है, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाता है। तो अगर आपके साथ भी ये है दिक्कत, तो उस समय आप इस बेनाडिल कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों के आँखों से पानी आता है या जिन लोगों की नाक बहती है या जिनके गले में जलन ऐसी महसूस होती है, तो आप इन सभी सिम्पटम्स में इस बेनाडिल कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको काफ़ी ज़्यादा राहत महसूस होगी। इसके अलावा अगर आपके गले में खराश रहती है, उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। सीने में जकड़न अगर है, कंजेशन है, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुँचाती है ये बेनाडिल कफ सिरप। इसके अलावा स्टफ़ी नोज़ में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होती है। आइए अब हम जानते हैं कि ये बेनाडिल किस तरह से काम करती है। तो दोस्तों, इसमें जो मिलने वाला फ़ॉर्मूला है, ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और ये हमारे म्यूकस यानी बलगम को गला देता है, पतला कर देता है, ठीक है? जिससे कि वो आसानी से बाहर निकल जाता है और हमारी जो खाँसी है वो ठीक हो जाती है। अगर आपके सीने में बहुत ही ज़्यादा जकड़न है, तो उस समय आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। अब हम जानेंगे यहाँ पर इसे कितनी-कितनी मात्रा में लेना है। तो इसे बच्चे, बूढ़े सभी लोग ले सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए डोजेज़ दे रखी है। चिल्ड्रन 4 टू 6, यानी कि दोस्तों 4 साल से 6 साल के बीच में अगर आपका बच्चा है तो उसे आपको आधी चम्मच इसे देनी है। अगर आपका बच्चा 6 साल से 12 साल की उम्र का है तो उसको आपको 1 चम्मच यानी 5 ml देना है। और अगर आपका बच्चा 12 साल से ऊपर का है और एडल्ट्स के लिए 2 चम्मच यानी 10 ml देना है। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ डू नॉट यूज इन चिल्ड्रन बिलो 4 ईयर ऑफ एज, यानी अगर आपका जो बच्चा है वो 4 साल से कम उम्र का है तो उसे आपको इसे नहीं देना है। अब यहाँ पर एक चीज देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट दे रखी है, डोज टू बी टेकन इवन 4 आवर, यानी आपको 4-4
घंटे के अंतराल में इसको लेना है, ठीक है। यानी अगर आपने एक बार ली है तो उसके 4 घंटे बाद ही आपको इसको लेना होगा। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है नॉट टू एक्सीड 15 ml फॉर लेस देन 6 ईयर। यानी अगर आपका बच्चा 4 साल से 6 साल के बीच की उम्र का है तो उसे आपको 24 घंटे में 15 ml देना है। और अगर आपका बच्चा 6 साल से 12 साल की उम्र के बीच का है तो उसे आपको 24 घंटे में 30 ml देना है। और अगर आपका बच्चा 12 साल से कोई एडल्ट ले रहा है इसे तो उसे 24 घंटे में 60 ml लेना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, ठीक है। और दोस्तों एज डायरेक्टेड बाय द फिजिशियन, या फिर आपको आपके डॉक्टर ने जिस तरह से बताया हो उस तरह से भी आप इसे ले सकते हैं। तो मैं आपको एक एडवाइस दूंगा कि इस सिरप को लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट कर लें, एडवाइस ले लें, उसके बाद लें तो वो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट साबित होगा। ईच 5 ml कंटेन्स, यहाँ पर आपको जो मैंने अभी फॉर्मूले बताए हैं वही आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। कितने कितने mg मिलता है यहाँ पर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए कलर है कार्मोसिन सनसेट येलो FCF, ठीक है। इन अ प्लेजेंट फ्लेवर्ड है और इसमें लिखा हुआ है मेंथोलेटेड सिरप बेस। कॉन्ट्राडिक्शन यहाँ पर दे रखा है, डू नॉट यूज इफ यू हैव हाइपर सेंसिटिविटी। अगर आपको हाइपर सेंसिटिविटी है तब आपको इसका इस्तेमाल नहीं करना है। और एलर्जिक टू प्रोडक्ट और इंग्रेडिएंट्स, या अगर आपको इसमें मिलने वाले इंग्रेडिएंट्स से एलर्जी है या साइड इफेक्ट दिक्कत है तो भी आपको इसको इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है। अब हम बढ़ेंगे इसके प्रिकॉशंस की तरफ। तो यहाँ पर कुछ चीज़ें दे रखी हैं, देखिए यहाँ लिखा हुआ है स्पेशल वार्निंग एंड प्रिकॉशन, डू नॉट यूज विद अदर प्रोडक्ट। यानी इसको आपको दूसरे किसी प्रोडक्ट के साथ यूज नहीं करना है। कंटेनिंग डाइफेनहाइड्रामिन, यानी जिसमें ये फॉर्मूला पाया जाता हो, ठीक है। अल्कोहल, और उसके बाद यहाँ पर बहुत छोटा लिखा हुआ है सेडेक्टिव एंड ट्रैंकुलाइजर, ठीक है। अब यहाँ पर दिस मेडिकेशन में कॉज ड्रॉविनस इन एन ओकेजनल पेशेंट, ठीक है। यानी कि जब आप इस सिरप को लेंगे तो आपको हो सकता है चक्कर ऐसा महसूस हो, ठीक है, आपको नींद भी आ सकती है, तो इसलिए आपको इसे दिन में नहीं लेना है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सच पेशेंट शुड नॉट ड्राइव व्हीकल्स और ऑपरेट मशीन फॉर 4 to 6 आवर आफ्टर टेकिंग द लास्ट डोज। यानी अगर आपने इस सिरप को लिया है, ठीक है, तो उसके 4 से 6 घंटे बाद ना तो आपको ड्राइविंग करनी है और ना ही आपको कोई ऐसी मशीन को ऑपरेट करना है जिसमें आपकी जान को खतरा हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि इससे को लेने से आपको चक्कर भी आ सकते हैं या फिर आपको नींद लग सकती है, ठीक है। तो मैं तो आपको बोलूँगा कि इसे आप रात में लिए ज़्यादा बेस्ट होगा। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ कीप आउट ऑफ रिच चिल्ड्रन, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। यहाँ पर सब चीज़ें दे रखी हैं। मैन्युफैक्चर जो इसको करते हैं जॉनसन एंड जॉनसन प्राइवेट लिमिटेड इसको बनाती है इस बेनाडिल कफ सिरप को, ठीक है। तो दोस्तों आइए अब हम जानते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। तो पहला है स्टमक पेन, यानी आपके पेट में दर्द होना, ठीक है, चक्कर आना, इसके अलावा नींद आना, ठीक है। दोस्तों ये जो नींद आने का जो है ये साइड इफ़ेक्ट भी इसको बोल सकते हैं, प्रिकॉशन बोल सकते हैं, क्योंकि इसको लेने के बाद आपको नींद आएगी ही आएगी। तो इसलिए इसको आप रात में लें तो आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगी। इसके अलावा इम्पेयर्ड कोऑर्डिनेशन और एलर्जिक रिएक्शन, ठीक है, एलर्जिक रिएक्शंस भी आपको अगर देखने को मिलते हैं इस सिरप को लेने के बाद तो आप इसको लेना बंद कर दें। इसके कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं, ठीक है। बात करें अब इसके हम प्रिकॉशंस की। तो दोस्तों प्रिकॉशन में पहला है कि इसे आपको अल्कोहल के साथ नहीं लेना है, ठीक है। अगर आपने अल्कोहल मतलब कि ड्रिंक कर रखी है तो उस समय आपको इसको नहीं लेना है, ये आपके लिए अनसेफ होगा, ठीक है। जो महिलाएं ब्रेस्ट फीडिंग कराती हैं वो इससे ना लें। अगर लेना भी चाहती हैं तो पहले अपने डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद ही लें। और जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वो भी अगर इसे लेना चाहती हैं तो पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, उसके बाद ही लेंगी। और जिन मरीजों को, ठीक है, किडनी से संबंधित बीमारी है वो भी इसे ना लें। और इस बेनाडिल कफ सिरप को पीने के बाद आपको ड्राइविंग नहीं करनी, यानी गाड़ी नहीं चलानी है और मशीन ऑपरेट नहीं करनी है।